लिख के दिखाना है, A to Z 1 टाइम 15 सेकेंड में। टाइमर देख लीजिए 0 है। टाइम स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट। A से Z तक फास्ट। स्टॉप स्टॉप। कंप्लीट हो गया है। 15 सेकेंड में ये लिखी W तक, ये भी लिखी W, इनका गया U, और उधर भूषण का कितना गया है, लिखाया T तक। 15 सेकेंड में बताओ तुम लोगों से ABCD Z तक नहीं लिखा पाया।